रोमिनोज पे 14 से 17 तक फूड ऑफर लाइव चल रहा है, जहाँ पे आपको फेवरेट फूड आइटम मिलेंगे स्टार्टिंग एट जस्ट ₹11 से। 11 रुपीज में पिज्जा, बर्गर और स्नैक्स। हाँ जी, रोमिनोज का धमाकेदार ऑफर लाइव हो गया है। कैसे मिलेगा पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इटालियन वेज पार्सल और समोसा सिर्फ 11 रुपीज में, आलू टिक्की बर्गर और फ्रेंच फ्राइज सिर्फ 29 रुपीज में, रेगुलर पिज्जा सिर्फ 59 रुपीज में और लार्ज पिज्जा सिर्फ 149 रुपीज में। ऑफर क्लेम कैसे करना है? स्विगी ऐप ओपन करो, रोमिनोज सर्च करो और अपने फेवरेट प्रोडक्ट फूड आइटम्स ऑर्डर कर लो। ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए, तो जल्दी जाओ। और अगर इस डील की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल को अभी ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।